बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम दोस्त अहबाब खैर वफ़ियत से होंगे। मेरा दोस्त मैं आज आपको 10 बकरियां दिखा रहा हूँ। पहले जितनी मैं वीडियो लगाई है सारी की सारी बकरियां सेल हो गई है। ये आपको नई बकरियां आपको दिखा रहा हूँ। 10 बकरियों की लाट है। आपने वीडियो पूरी देखनी होगी। मैं इंशाल्लाह आपको सारी मालूमात इसी बकरियों की आपको देने वाला हूँ। माशाल्लाह ये टोटल 10 का सेट है। बहुत खूबसूरत अच्छे कलर में आ रही है, ज़बरदस्त चीज़ें। और सारी बकरियां प्रेग्नेंट है, कोई इसमें खाली नहीं होगी। और कोई इसकी गारंटी होगी मेरी, कोई बकरी खाली होगी तो मेरी होगी, आपकी नहीं होगी। और मैं आपको लिख पर करा दूंगा, बाकी मसला नहीं है। माशाल्लाह ये 10 बकरियों की लाट है, ज़्यादा जानवर नहीं है। सारी बकरियां तोता फेस बड़ी हैवी बकरियां हैं। कोई छोटी बकरी नहीं है इसमें, कोई ऐब नुक्स वाली नहीं है, कोई कमज़ोर नहीं है। सारी बकरियां पाक साफ़ जानवर हैं। और आप दोस्तों को जितने भी जानवर चाहिए बाकी मिल जाएंगे अबू बकर गोड फार्म से। और बकरे भी होते हैं 2024 की कुर्बानी के लिए, राजनपुरी भी होते हैं, मक्खी चीने भी होते हैं, मक्खी चीनी पट्ठें भी आपको मिल जाएंगी। आपको जिस क्वालिटी के भी जानवर चाहिए आपको मिल जाएंगे। और आप एक बार खुद अबू बकर गोड फार्म का विज़िट करें। माशाल्लाह एक बार खुद विज़िट करें, आपको जिस क्वालिटी के भी जानवर चाहिए इंशाल्लाह। और 5 तो 6 हज़ार का फ़र्क भी होगा, जानवर भी इंशाल्लाह अच्छे होंगे। आप एक बार खुद आएँ और दूसरे फार्म भी चेक किया करें, हमारा फार्म भी आप चेक किया करें। आपको जहाँ से मुनासिब मिले वहाँ से ख़रीद कर लिया करें। बाकी लेना देना नसीब की बात होती है, एक बार खुद चेक कर लिया करें। माशाल्लाह ये और हर शय की गारंटी होगी मेरी, कोई ऐब नुक्स वाला जानवर नहीं होगा इसमें। और टोटल 10 का सेट है, बहुत ही खूबसूरत और अच्छे कलर में आ रही है माशाल्लाह। और ये नस्ल गर्मी सर्दी भूख प्यास भी बर्दाश्त करती है माशाल्लाह। इसमें कोई बकरी दूध नहीं दे रही, सारी बकरियां प्रेग्नेंट है, कोई इसमें खाली बकरी नहीं है माशाल्लाह। मुंह से 2 दांत और 4 दांत, पहले सुए वाली दूसरे सुए वाली। और जो बूढ़ी बकरी होती है मैं वो लगाता भी नहीं हूँ और सेल भी नहीं करता वीडियो में, ठीक है मेरा दोस्त। और जो जिसको पसंद आ जाती है यहाँ पे आते हैं फिर मैं उसको देता हूँ। और जो वीडियो भी मैं नहीं लगाता जो बूढ़ी बकरी होती है माशाल्लाह। ये 10 बकरियां आपको दिखा रहा हूँ, वैक्सीन शुदा जानवर हैं माशाल्लाह। कोई इसमें ऐब नुक्स वाला नहीं है माशाल्लाह। सारी बकरियां वैक्सीन शुदा जानवर हैं। मेरा नंबर स्क्रीन के ऊपर आप दोस्तों को नज़र आ रहा है, आप कॉल भी कर सकते हो, व्हाट्सअप भी कर सकते हो। आपको एक बकरी पसंद है, 2 बकरी पसंद है, इसमें स्क्रीनशॉट भेज सकते हो उसका, और जो है ना वो बकरी आपको मिल जाएगी माशाल्लाह इंशाल्लाह आपको। और जानते टाइम भी आप सेल करोगे तो ये आपको मुनाफा देगी माशाल्लाह। बड़ी हैवी बकरियां हैं, कोई इसमें कमज़ोर नहीं है। सारी बकरियां तोता फेस में आ रही है, बनने वाली चीज़। ये 2 से 3 लीटर दूध देती है बच्चों से अलावा। ये जो है ना गर्मी सर्दी भी बर्दाश्त करती है मेरा दोस्त। और जिस भाई को भी चाहिए, 1 2 चाहिए, 3 चाहिए, जितने भी जानवर चाहिए आपको मिल जाएंगी। अगर 50 100 जितने भी जानवर चाहिए इंशाल्लाह मिल जाएंगे और मुनासिब मिलेंगे। आप जिस क्वालिटी से भी लेना चाहें, टेडी बर्बरी लेना चाहें माशाल्लाह। ये 10 बकरी का रेवड़ है, आपको रेट इसका इंतहाई मुनासिब देने वाला हूँ। वीडियो मेरी पूरी देखनी है, वीडियो को स्किप नहीं करना माशाल्लाह। मैंने पहले जितनी भी वीडियो लगाई है मक्खी चीनी की और साली की साली सेल होगी। अगर 1-2 दिन में खुद आना चाहो तो टोकन भी आना लगवा के ये लाट आप रुकवा भी सकते हो, ठीक है मेरा दोस्त माशाल्लाह। ये जो है ना बनने वाली चीज़ है। जब ये 2-2 बच्चे 3-3 बच्चे दे देगी फिर ये आगे 1,20,000 1,30,000 की सेल होगी माशाल्लाह। ये इसका रेट आपको इंतहाई मुनासिब देने वाला हूँ माशाल्लाह। इसको चलती फिरती आप चेक कर लें अच्छे तरीके से। और एक चाहिए 2 चाहिए उसका स्क्रीनशॉट भी भेज सकते हो, वो बकरी भी आपको मिल जाएगी। आप कार्गो जिस शहर में भी कार्गो मंगाना चाहो कार्गो भी हो जाएगी। आपको पहले लाइव जानवर दिखाऊंगा, फिर आपने बैंक अकाउंट में पेमेंट करनी होगी, फिर मैं यहाँ से कार्गो करूँगा मेरा दोस्त। बनने वाली चीज़ है, जल्द ही जल्द रब्ता करेंगे। ये जानवर अबू बकर गोड फार्म से आपको मिल जाएंगे। अगर 1-2 दिन में खुद आना चाहो तो टोकन बयाना लगवा के ये लाट आप रुकवा भी सकते हो। आपको जिस शहर में कार्गो चाहिए उस शहर में आपको मिल जाएगी। आपको बैंक अकाउंट में पेमेंट लगवानी होगी, फिर मैं यहाँ से कार्गो करूँगा। अगर खुद आना चाहो मेरी लोकेशन देरा गाजी खान, चुंगी नंबर 5 जहाँपुर रोड माशाल्लाह। सारी बकरियाँ बड़ी और तोता फेस में आ रही है। अगर ये बकरी 2-2 3-3 बच्चे दे देगी फिर ये आधी कीमत इसकी बढ़ जाएगी।
और 1,20,000 1,30,000 की आगे हो जाएगी। मेरा दोस्त, अगर कोई फार्म के जानवर पसंद नहीं आते, हम जो है ना मंडियों पे भी ख़रीद करा देते हैं। हमारा 300 रुपये जानवर का इनाम होता है। आपकी सोच से भी 4-5 हज़ार कम करा देंगे। आप मंडियों पे ख़रीद करना चाहते हो, और मंडी भी हर रोज़ की होती है। जो देरा गाजी खां में मंडी होती है, बुध हफ्ते वाले दिन मंडी भी लगती है। आपको विज़िट भी करा देंगे माशाल्लाह, और 5 से 4 हज़ार का फ़र्क भी इंशाल्लाह करा देंगे। और दूसरे फार्म भी आप चेक किया करें, अबू बकर गोड फार्म भी चेक किया करें। आप मंडियों पे ख़रीद करना चाहते हो, आप पेमेंट बिल्कुल ना लेके आएँ, हमारे पैसे से ख़रीदारी करें। जब ख़रीदारी मुकम्मल हो जाए फिर पेमेंट अकाउंट में करा दें। माशाल्लाह ये 10 की लाट है। नंबर मेरा स्क्रीन के ऊपर आप दोस्तों को नज़र आ रहा है। कॉल भी कर सकते हो, व्हाट्सअप भी कर सकते हो। माशाल्लाह ये जो है ना आपको भूखे जानवरों की वीडियो दिखा रहा हूँ। अभी तक चारा वगैरह नहीं डाला, और जिस भाई को चाहिए जल्द ही जल्द रब्ता करेंगे। ये जानवर आपको अबू बकर गोड फार्म से मिल जाएंगे। आपको पता है कि मैं ज़्यादातर लगाता हूँ मक्खी चीनी बकरियों की वीडियो। ये ज़्यादातर वीडियो जो है ना मक्खी चीनी मिनटों में सेल होती है। ये नस्ल कामयाब तरीन नस्ल है। ठीक है मेरा दोस्त, माशाल्लाह ये हवाने वगैरह भी बना रही है। मैं आपको चेक करा देता हूँ। माशाल्लाह अबू बकर गोड फार्म बड़ा फार्म है, जहाँपुर रोड के ऊपर ही फार्म है। माशाल्लाह आपको जिस क्वालिटी के भी जानवर चाहिए इंशाल्लाह मिल जाएंगे। इंशाल्लाह 5 से 6 हज़ार का फ़र्क ही होगा। जानवर भी इंशाल्लाह अच्छे होंगे। माशाल्लाह आपको जिस क्वालिटी के भी जानवर चाहिए, मैं आपको अच्छी वीडियो बना के दिखाई होगी। इस वीडियो में इजाज़त चाहते हूँ, अगले वीडियो में जल्द मिलते हैं। माशाल्लाह ये आपको रेट इसका देने वाला हूँ। ये आपको 45 हज़ार के हिसाब से मिलेगी, और इसमें कमी पेशी बिल्कुल नहीं होगी। ये आपको मैं 50 हज़ार रेट लगाता हूँ। ये आपको ऑफ़र देने वाला हूँ 45 हज़ार के हिसाब से। मेरा दोस्त, आपको चला फिरा के भी चेक कराता हूँ, आपको कोई भी नहीं देगा। ये 10 बकरियों की लाट है। आपको 45 हज़ार के हिसाब से ये बकरी आप चेक कर लें। इसमें जो है ना 75 हज़ार वाली भी बकरी मौजूद है, और 80 हज़ार वाली बकरी भी मौजूद है। माशाल्लाह आप चेक कर सकते हैं। मेरा दोस्त, 45 हज़ार के हिसाब से आपको कोई भी नहीं देगा। मैं आपको चेक कराता हूँ, ये चलती फिरती चेक कर लें। माशाल्लाह ये 45 हज़ार के हिसाब से ऑफ़र वाला रेट है। और जब भी वीडियो देखें जल्द ही जल्द रब्ता करेंगे। ये जानवर आपको अबू बकर गोड फार्म से मिल जाएंगे। ठीक है मेरा दोस्त, मैं आपको अच्छी वीडियो बना के दिखाई होगी। इस वीडियो में इजाज़त चाहते हैं, अगली वीडियो में जल्द मिलते हैं। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।